students to standard 10th maths. This is revision October 2020 for your first terminal examination, and we are in the third session, children. So far we have solved 38 objectives in the form of multiple choice questions. So proceeding further, now it's 39th. Yes, of course, this is from chapter 7, that is find coordinate geometry. Children, let's read the question. The distance between the points whose x coordinate is cos theta, y coordinate is sin theta, and another point whose x coordinate is sin theta and y coordinate is minus cos theta is dash. So children, the distance between these two points, let me say this point is A and this point is B, is a dash. So you have to find the distance. Well, children, you should know the formula, and in the formula there are plenty of substitutions. So while making substitutions, if you write this directly, there is every chance of making mistake. So to avoid such mistakes in the substitution, I recommend you to write what I show you here. Yes, it might take some time, but it's very important that it is written. I make three columns, point, then x coordinate and y coordinate. So here I made three columns, point, x coordinate and y coordinate. Yes, first point is A and the second point is B. For first point, x coordinate x1, y coordinate y1. For second point, x coordinate x2, y coordinate y2. Now let's put their values. What is the x coordinate? That is cos theta. And what is y coordinate? Sin theta. For second point, x coordinate is sin theta and y coordinate is minus cos theta. Now you know the distance formula. Don't forget, children, the distance formula AB is equal to square root of bracket square plus bracket square, and in the first bracket it is difference of their x coordinates. In the second bracket, the difference of their y coordinate, y1 minus y2. Alright, children, if it is square here, then this square root goes. But we have to find AB. Okay, so that is equal to, now it's easy to substitute from here. This is what I was talking about. That is equal to square root of, yes, x1, that is cos theta, minus x2, that is sin theta, whole square, plus y1, that is sin theta, minus y2 is minus cos theta. Minus is already there, and again minus. So minus minus plus. Ye directly likhna chahiye, har step likhne ki zarurat nahi hai. One mark objective question hai. Alright, now what can be done? Children, you can just expand binomial square plus binomial square. Now for sine and cos, I use short forms, that is just C for cos. So cos square theta minus 2 cos into sine plus sine square theta plus. So yeah, next plus, no need of extra bracket, that is also square of a binomial, sine square theta plus 2 sine into cos, or you may write 2 cos into sine plus cos square theta, minus 2 cos sine plus 2 cos sine, cos square plus cos square, 2 cos square, plus sine square, 2 sine square, and the square root is retained. 2 is common, this is sine square, 2 is common, cos square plus sine square, and the sine is retained. That is equal to 2 into 1, because cos square plus sine square equal to 1. So that is root 2. So do you have answer? Yes, B is root 2. Alright, children. Okay, let's see the statement. Now, the next. If the points this, this, and this are collinear, then what is the value of K? Now, children, what is the concept? Here, points are collinear. A, B, and C. Let me say this point is A, this is B, and this is C. They are collinear. So, to get the value of K, what you will do?
Children, if the points are distinct and collinear, they do not form a triangle. So area of triangle will be zero. That is the concept to be used when the three points are collinear. Okay, children? Chaliye. Now I write those three columns. Point, x coordinate, y coordinate. All right. The three points are A, B, and C. X1, Y1 are the coordinates of A. X2, Y2 coordinates of B. And X3, Y3 coordinates of C. Alright. Now, what are X1, Y1? That is K and 2K. What are X2, Y2? That is 3K and 3K. And what are X3, Y3? Those are 3 and 1. You are supposed to find the value of K. You can see K everywhere. Alright. Chalo. We know that when these three points are collinear, ye collinear hai. So we know that area of triangle ABC is equal to 0. Ye equation mila. Now the formula. What is the formula of area of triangle ABC? Children, you should remember that half in the absolute value x1 into bracket plus x2 into bracket plus x3 into bracket, absolute value over, modulus over, and that is equal to 0. Don't forget that. Now formula, x1 ke baad y2 minus y3 in the bracket, x2 into y3 minus y1, x3 into y1 minus y2. Alright. Therefore, take this 2 on other side. 2, it's divided on other side, it will multiply with 0. So only this absolute value is left. Yes, now this is going to help you to substitute correctly. What is x1? K into bracket. Y2, 3k minus y3, 1 plus x2, 3k into y3, that is 1, minus y1, 2k plus x3, that is 3, into y2, y1, that is 2k minus y2, that is 3k. Is that clear? And that is the absolute value. So just distribute. Therefore, 3k square minus k plus 3k minus 6k square plus 6k and minus 9k. Ye 2k minus 3k like terms hai, so minus k and minus 3k would be the answer. Here 6k minus 9k is minus 3k. That is equal to 0. Chaliye. 3k square minus 6k square. So minus 3k square. Now this 3k plus 6k, 9k, and this is minus 9k, so they cancel. So what is left? Minus k. That is equal to 0. Children, aapko abhi ye pata hona chahiye, remove the absolute value, ya modulus, so you can write plus or minus, and in the small bracket, minus 3k minus k equal to 0. So plus minus 3k square minus k equal to 0 or minus 3k square minus k equal to 0. Here there is minus. Okay. Sure. So koi bhi do mein se ek, aapko to k ki value chahiye. So you'll get, try this. Minus 3k, if you open the bracket, same sign. Minus k equal to 0. So minus 3k is equal to k. Alright. So 1k goes, 1k cancels. So minus 3k is equal to 1. Therefore, 3k is equal to minus 1. Therefore, k is equal to, boliye, minus 1 upon 3. Children, if you would have tried this, it would have given the same. Chalo, minus, so sign will change. 3k square plus, ye bhi plus k equal to 0. Yahan k common nikalna chahte to wo bhi kar sakte hai. 3k plus 1 equal to 0. So k equal to 0 or
3k plus 1 equal to 0. Therefore, 3k is equal to minus 1. And therefore, k is equal to minus 1 upon 3. Hamare paas minus 1 upon 3 option hai. So, you can choose that. Is that clear to you, children? Good. Okay. So, moving further. Yes, it's 41 now. Let's read the statement. The area of triangle formed by first point, second point and third point. Let me say this is P, this is Q and this is R. Is dash. Aapko sirf area dhoondna hai. Chaliye, wo teen column bana deta hoon pehle. Point, X coordinate, Y coordinate. Alright. Point humne P, Q aur R kaha hai. This is x1, y1. Second point, x2, y2. Third point, x3, y3. Now, yes, the values are a bit strange. Yeah, what is x coordinate here? A. Y coordinate here? B plus C. X coordinate here? B. Y coordinate here? C plus A. X coordinate here? C. Y coordinate here? A plus B. Oh, children. आपको बहुत carefully इसका value निकालना होगा, मतलब substitute करना होगा, alright? अब क्या करें? Area ही तो ढूंढना है, so area of triangle ABC is equal to half into x1 into bracket plus x2 into bracket plus x3 into bracket. Children, ये one mark का question है. So now I'm not writing the formula here. Directly लिख रहा हूँ. देखो, जरा be careful. Half into x1. क्या है? A. Into. Now, y2 minus y3. What is y2? C plus A. Minus. What is y3? A minus B. अब extra bracket लिखने के जगह, हम direct open कर देते हैं. Minus की वजह से, see y3 is A plus B. So, minus y3 will be minus a minus b. Minus a minus b. Be careful, children. Plus, आगे बढ़ते हैं, x2. Sorry. ये x2 की value डालनी पड़ेगी ना. What is x2? That is b. And then open the bracket. Now, formula क्या है? y3 minus y1. तो y3 क्या है? A plus b. Minus. y1 is b plus c. लेकिन minus y1. That will be minus B minus C. Alright. Plus X3 now. Plus X3. X3 kya hai? C into. X3 ke baad Y1 minus Y2. Ab Y1 kya hai? B plus C. Minus Y2. Ye to Y2 hai. What is Y2? C plus A. To minus Y2 will be minus C minus A. Signs will change. Correct. C C gaya. Plus B minus B. Plus A minus B. Plus A minus A. So that is half of. Kya bacha? A into C. A C. A into B. B C with minus sign. B into A. A B order mein likhenge plus. B into C. B C order mein likhenge to minus. C into B. B C order mein likhenge plus B C. C into A. C A with minus sign. Plus A C minus A C. Minus B C plus B C. Plus A B. कहीं पे गड़बड़ किया AC AB या this is AC and this is AB here minus AB so plus AB minus AB everything cancels so half of 0 and that is equal to 0 so it is D option 0 is that clear चलो next one if the points first second and third are collinear then T children once again it's collinear Collinear means area of triangle is equal to zero because the points are collinear. Okay, tino points main likh leta hoon. Isko kahun A, ye B, ye C. Now that simple thing, it might be boring writing this. Barabar. But then if you write, aapko fayda hai. Kabhi bhi mistake nahi hoga. Point A, B or C. This is X1, Y1. This is x2, y2. This is x3, y3. All right. What are x1, y1? That is t and 2t. T and 2t. What will be x2, y2? Second point. X2 is minus 2 and y2 is 6. What are x3, y3?
that is 3 and 1. Yes, you have to, if you want to find the value of t, you need the equation in which you have t. So we know that area of triangle ABC is equal to 0. Okay. अब मैं फॉर्मूला डायरेक्ट लिख रहा हूं विदाउट राइटिंग द फॉर्मूला. हाफ इंटू एक्स वन दैट इज टी इंटू वाई टू माइनस वाई थ्री दैट इज सिक्स माइनस वन प्लस एक्स टू दैट इज माइनस टू. एक्स टू इज माइनस टू वाई थ्री माइनस वाई वन दैट इज वन माइनस टू टी प्लस एक्स थ्री दैट इज थ्री इंटू वाई वन माइनस वाई टू दैट इज टू टी माइनस सिक्स. Absolute value over, and don't forget this. Many children forget that. That is equal to 0. So, okay, modulus of. Okay, this is 5. So, 5t. Alright, 2 into 1, 2 with minus sign. 2 into 2t, 4t. Minus, minus, plus. 3 into 2t, 6t or plus. 3, 6 are 18 or minus. That is equal to 0. A2. जीरो के साथ मल्टीप्लाई हुआ. चलो लाइक टर्म्स दिस 40 प्लस 60 10 10 प्लस 5 15 टी और माइनस 18 माइनस 2 इज माइनस 20 एंड इन एब्सोल्यूट वैल्यू दैट इज इक्वल टू 0. यहां से दो इक्वेशन मिलेंगे इफ यू रिमूव द एब्सोल्यूट वैल्यू प्लस ब्रैकेट इक्वल टू 0 और माइनस ब्रैकेट इक्वल टू 0 और ब्रैकेट में ये 15t माइनस 20, 15t माइनस 20, दो दो इक्वेशन मिले t वाले, कोई भी एक सॉल्व करो, यही सॉल्व कर देता हूं प्लस, सो 15t माइनस 20 इक्वल टू 0, देयरफॉर 15t इज इक्वल टू 20, देयरफॉर t इज इक्वल टू 20 डिवाइड बाय 15, 5 3s आर 5 4s आर, सो आंसर t इक्वल टू 4 अपॉन pi. ऑप्शन है क्या है, ये रहा b. इज दैट क्लियर टू यू चिल्ड्रन? Good, fine. So let's move to the next one, and that number is 43. All right, children. The centroid of triangle is 14, and its vertices and two of its vertices are this. Then area of triangle is that square centimeter. एरिया ऑफ ट्राइंगल ढूंढना है तो उसकी तो फॉर्मूला है हाफ इंटू एक्स वन इंटू वाई टू माइनस वाई थ्री प्लस एक्स टू इंटू वाई थ्री माइनस वाई वन प्लस एक्स थ्री इंटू वाई वन माइनस वाई टू. करेक्ट, तो हमें वो चाहिए, लेकिन हमें तो दो ही कोऑर्डिनेट दिए, दो ही पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स दिए हैं और तीसरा सेंट्रॉइड. नाउ चिल्ड्रन, देयर आर फ्यू टर्म्स रिलेटेड टू दिस ट्राइंगल. एक है सेंट्रॉइड, दूसरा है सर्कम सेंटर, सर्कम सेंटर, तीसरा है ऑर्थो सेंटर, ऑर्थो सेंटर, और एक है इन सेंटर. इसके बारे में एक अलग सा मैं वीडियो बनाऊंगा, सो यू विल गेट थरो एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस. ओके, यू विल हैव वेरी गुड अंडरस्टैंडिंग एंड ऑल द रिजल्ट्स रिलेटेड टू दैम टूडे. Yes, I'll straight away say what is centroid. तो centroid triangle का एक point होता है. It is a concept या term related to triangle. यदि आप medians draw करेंगे, ये एक median draw किया, दूसरा median draw करो, ये तीसरा median draw करो, they will all meet in one point and that is called centroid. और उसका symbol G लिया है. Alright, ये first पॉइंट ऑफ ट्राइंगल को हम x1 y1 कहते हैं, सेकंड पॉइंट को x2 y2 कहते हैं, थर्ड पॉइंट को x3 y3 कहते हैं, और जो सेंट्रॉइड है उसको xy कहते हैं. इज दैट क्लियर टू यू चिल्ड्रन? अब वो सेंट्रॉइड की फॉर्मूला है, इफ gxy इज सेंट्रॉइड ऑफ ट्राइंगल abc then उसका x कोऑर्डिनेट इज एवरेज ऑफ x कोऑर्डिनेट्स ऑफ ऑल थ्री पॉइंट्स, x1 x2 x3 की एवरेज, दैट मींस दे आर सम डिवाइड बाय 3, एंड y कोऑर्डिनेट उसका ये y कोऑर्डिनेट उसका ये y कोऑर्डिनेट इज एवरेज ऑफ y कोऑर्डिनेट्स ऑफ ऑल थ्री पॉइंट्स,
y1 plus y2 plus y3, ये तीन कोऑर्डिनेट्स का एवरेज ढूंढना हो तो टोटल डिवाइड बाय 3, बस चल रन। और आपको ढूंढना है एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी, जिसकी फॉर्मूला है हाफ इंटू एक्स वन इंटू वाई टू माइनस वाई थ्री प्लस एक्स टू इंटू वाई थ्री माइनस वाई वन प्लस एक्स थ्री इंटू वाई वन माइनस वाई टू एन एब्सोल्यूट वैल्यू होगा। तो आपको एक्स वन वाई वन एक्स टू वाई टू एक्स थ्री वाई थ्री चाहिए, और आपको तो सिर्फ दो पॉइंट दिए हैं, ये तो सेंट्रोइड है, सो दिस एक्स वाई इज 1 4, सो एक्स इज 1 एंड वाई इज 4, ऑलराइट। और ये कोऑर्डिनेट्स नहीं है आपके पास, दो का दिया है, सो यस 4 and -3 एंड द अदर इज -9 and -7, सो यू नीड टू फर्स्ट फाइंड एक्स वन वाई वन। If you want to find area of triangle ABC, you need x1, x2, x3, y1, y2, y3. तो यहां आपके पास तो x2, x3, y2, y3 है, x1, y1 नहीं है। तो ये centroid का result use करके आप ढूंढ सकते हैं। Are you getting me? तो first I'll say x is equal to x1 plus x2 plus x3 divide by 3. Now what is x? देख लो 1. What is x1? Unknown. What is x2? 4. What is x3? -9. So ये plus minus minus ही हो जाएगा. Whole upon 3. 3 into 1 is 3. x1. 4 minus 9 is minus 5. So 3 plus 5 is equal to x1. Alright? So what you got? x1 is equal to 8. x1 is equal to 8. So now I'm writing it here. X1 is 8. Similarly, we'll find out y1 using this formula. Y is equal to y1 plus y2 plus y3 whole upon 3. Now, what is y? It's given here 4. ये 3 को multiply भी कर दो next step में. और y1 वो तो नहीं पता. y2 that is -3 plus minus minus ही हो जाएगा. And then y3 that is plus 7. So 4 3s are 12 is equal to y1 plus 4 minus 3 plus 7. So 12 minus 4 is y1. So y1 is equal to 8. So ye y1 bhi mil gaya 8. Is that clear to your children? Okay. Now I'm going to find the area. Overwriting karunga yahi pe. Now area of triangle ABC is equal to, the formula is here, I'm writing directly, half into x1, dekh lijiye x1 abhi 8, into y2 minus y3, where is y2? y2 is minus 3, minus y3, that is minus 7, plus x2, where is x2? Here, it's 4, into, kya formula? y3 minus y1, y3 is 7, minus y1 is 8, correct? Plus, yes, x3. What is x3? Oh, it's minus 9. So, okay, I'll write minus 9 in the bracket. And then y1 minus y2. y1 is 8 or y2 is minus 3. Be careful. 8 minus minus 3. So, plus 3. Absolute value over. So, that is equal to half into 8 multiplied by same sign total 10 or bade ki sign minus. Plus 4 into different sign subtract 1 or bade ki sign minus. Okay. Plus minus 9 into same sign and total 11 or bade ki sign plus. That is equal to half into 10 8s are 80 with minus sign. 4 1s are 4 with minus sign. 9 11s are 99 with minus sign. That is half of 99, 80 or 4. Alright, that is 13, 1 and 18. Yeah, or all negative, so minus 183. Alright, absolute value ke bahar niklege, to wo plus 183 ho jayega. And that is 183 upon 2. What have you been finding? The area. So area is 183 upon 2. The answer is B. Is that clear to your children? Okay, the next one. The distance of point 4 minus 7 from x-axis is dash unit. Now, this question is from 9th standard.
Where, in which quadrant will be this point? Plus or minus? So it will be in the fourth quadrant. So I'll draw fourth quadrant here. Okay, this is 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. This is minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7. Or aage chalenge to minus 8. Alright. Now, where is the point 4? So x equal to 4 yaha, y equal to minus 7 yaha. So ye line or ye line jaha milegi. This point is 4 minus 7. Now the question is, this point P, suppose, how far it is from x-axis? So x-axis upar perpendicular draw karo. Alright. So yaha se yaha. Matlab yaha se yaha. कितना डिस्टेंस है? 7 यूनिट्स. 7 यूनिट्स. एक्स एक्सिस से कितना दूर? 7 यूनिट्स. ऑलराइट, चलिए. तो आंसर तो मिल गया. आंसर इज सी, 7. कोई बोलेगा, सर यहां तो माइनस 7 है. नो, डिस्टेंस इज नेवर नेगेटिव, डिस्टेंस इज ऑलवेज पॉजिटिव. लेकिन यहां कुछ एक्स्ट्रा समझ लेते हैं. हाउ फार इज दिस पॉइंट पी फ्रॉम वाई एक्सिस? सो वाई एक्सिस ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करो. तो ये डिस्टेंस मतलब यहां से यहां डिस्टेंस. सो 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, 4 यूनिट. सो दिस इज 4. y एक्सिस से 4 यूनिट दूर है. आपको ये ड्रॉ करना नहीं है, यहां समझ लो. चिल्ड्रन, डिस्टेंस फ्रॉम x एक्सिस इज एक्चुअली y कोऑर्डिनेट. मिला ना? डिस्टेंस फ्रॉम x एक्सिस इज 7. एंड डिस्टेंस फ्रॉम y एक्सिस, डिस्टेंस ऑफ दिस पॉइंट फ्रॉम y एक्सिस इज एक्चुअली x कोऑर्डिनेट. तो वो 4 है. So, आप देख लीजिए. सो आंसर इज सी हियर. सो एनी टाइम व्हेन दिस पॉइंट इज गिवन, डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस होगा तो उसका वाई कोऑर्डिनेट 7 यूनिट्स, और डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस होगा तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट 4 यूनिट्स. आई होप दैट इज वेरी क्लियर टू यू नाउ. गुड. सो प्रोसीडिंग फर्दर, नंबर 45, स्टिल चैप्टर 7, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री. इफ द पॉइंट्स पी एक्स वाई is equidistant from A, 5, 1 and B, minus 1, 5, then which equation you will get? Which relationship? 5x equal to y, x equal to 5y, 3x equal to 2y, 2x equal to 3y. So these are four relationships between points x and y. Okay. So these are the four relationships between the unknown, your variables x and y. Correct, children? So, which is the correct relationship between x and y? So, what is the condition? This point P is equidistant from A and B. Suppose A is here, B is here, then P is a point here whose distance from A and B is equal. So, what you can say? PA equal to PB. Correct? So, squaring both sides, therefore, PA square is equal to PB square. Correct, children? Now, ye first point ko hum x1, y1 kehte hai. Ye point ko x2, y2 kehte hai. Aur isko xy kehte hai. To PA square. To square root nahi aayega kyunki square hai. So, bracket square plus bracket square for PA square. Aur PB square. Actually, you know, PB is equal to square root of ब्रैकेट स्क्वायर प्लस ब्रैकेट स्क्वायर. लेकिन स्क्वायर लिखा है तो ये स्क्वायर रूट नहीं आएगा, यहां स्क्वायर तो स्क्वायर रूट निकल जाएगा. ओके, नाउ फॉर पीबी स्क्वायर, ब्रैकेट स्क्वायर प्लस ब्रैकेट स्क्वायर. आई होप यू अंडरस्टूड दिस कॉन्सेप्ट. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट पी ए. ओके, विल राइट डायरेक्टली. चलिए, पी के तो एक्स वाई ही दिए है. ए के 5, 1, ए के दो कोऑर्डिनेट्स 5 और 1, और बी के दो कोऑर्डिनेट्स -1 और 5. नाउ पुट द वैल्यू PA, PA यहां. सो x माइनस एक्स वन है ना, ये पॉइंट x है, माइनस एक्स वन. सो x माइनस वो एक्स वन 5 है, सो आई एम राइटिंग डायरेक्टली. दूसरे ब्रैकेट में y माइनस वाई वन, सो y तो y ही है, माइनस वाई वन 1 है. ओके, नाउ ये बाजू दिस वन PB स्क्वायर PB, सो x माइनस एक्स टू, x x ही है और x2 -1 है, सो माइनस माइनस 1 प्लस 1 हो गया. चलिए,
then y minus y2 whole square. So here y to y hai, minus y2 is 5. चलो square of binomial, square of binomial, square of binomial, square of binomial. तो आप expand करो. So this is x square minus 10x plus 25. Extra bracket की जरूरत नहीं है क्योंकि आगे plus है. इसके expansion के आगे भी plus है. So directly लिखो. Plus y square minus 2y plus this is a plus b whole square is a square plus 2ab plus b square. And a minus b whole square, that expansion we are doing. A square minus 2ab plus b square. चलिए a plus b whole square पहला वाला. So x square plus 2 into x into 1, 2x plus 1 square, that is 1, plus y square minus 2 into y into 5, 10y plus 25. Children, ये तो बहुत ही complicated equation आया. लेकिन next step खत्म होते ही वो simplify हो जाएगा. कैसे? Plus x square on the opposite side. Oh children, plus 25 भी है, plus 1 भी है, और y square भी है. अब क्या बचा? X वाली term, x वाली y वाली term. So make all the terms on one side. Okay, plus 2x मैंने यहीं रखा, right hand side, equal to के right hand side. Minus 10x को shift किया, so plus 10x, alright. ये minus 2y मैंने left hand side पे ही रखा. और माइनस टेन वाई को शिफ्ट किया, ये वाई है, और माइनस टेन वाई को शिफ्ट किया, सो प्लस टेन वाई, दिस इज प्लस एट वाई एंड दिस इज प्लस ट्वेल्व एक्स. ओके, सो फोर टू जा फोर थ्री जा, सो यू गॉट थ्री एक्स इज इक्वल टू टू वाई. दिस इज द रिलेशनशिप, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, करेक्ट. सो थ्री एक्स इक्वल टू टू वाई है क्या? यस, ऑप्शन सी, 3x is equal to 2y. Clear to you children? Okay. Number 46. This is last question from chapter 7. The coordinates of circumcenter. Yaad karo children. Ye aaya circumcenter. Abhi centroid aaya tha. Ab circumcenter aa raha hai. But as I said, uska ye concept chare term ko explain karne ke liye separate video banaunga. टू एक्सप्लेन दिस इट माइट टेक वन आवर, ऑलराइट. उसके एसोसिएटेड रिजल्ट्स भी आपको याद रखना होगा, कभी भी ऑब्जेक्टिव्स में काम लग सकता है, राइट. ओके फाइन, सो सर्कमसेंटर क्या है अब और वो रिजल्ट क्या है? तो ये है ट्राइंगल ए बी सी. चिल्ड्रन, सर्कमसेंटर हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ साइड्स लेते हैं. मिड पॉइंट से जाने वाला परपेंडिकुलर लाइन, मिड पॉइंट से जाने वाला परपेंडिकुलर लाइन, दे आर ऑल्सो इंटरसेक्टिंग इन वन पॉइंट एंड दैट पॉइंट इज पी, विच इज कॉल्ड सर्कम सेंटर. सर्कम सेंटर वो सेंट्रॉइड जैसी कोई एग्जैक्ट फॉर्मूला नहीं है. इसको कहते हैं एक्स वन वाई वन, सेकेंड पॉइंट को कहते हैं एक्स टू वाई टू, इसको कहते हैं एक्स थ्री वाई थ्री, और इसको कहते हैं एक्स वाई. तो यहां कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन एक रिजल्ट है. दिस पॉइंट पी इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ऑल द थ्री वर्टाइसेस. सो व्हाट यू गेट? पी ए इक्वल टू पी बी इक्वल टू पी सी. पी ए इक्वल टू पी बी इक्वल टू पी सी. जो भी सर्कम सेंटर है ट्राइंगल के तीनों वर्टाइसेस से इक्वल डिस्टेंस पे होते हैं. So you can square it, PA square equal to PB square equal to PC square. All right? और ये तो transitivity है. At a time कोई भी दो ले सकते हैं, तो ये ले लेते हैं. All right? अब यहां जो points दिए हैं, oh my God, ये A नहीं है, this is O, फिर ये A and this is B, triangle OAB, ठीक है, और ये P. Now O के coordinates है 0, 0. A के coordinates है A, 0. B के coordinates है 0, B. So you got X1 is 0, Y1 is 0. X2 is A, Y2 is 0. X3 is 0 and Y3 is B. Alright? चलिए, ये ले लो अब transitivity से. PA square is equal to PB square. Be careful now. Yeah, bracket square plus bracket square. That is for PA square. चलो,
ओ चल रहा नहीं, यहां भी चेंज करना पड़ेगा ना मुझे। पी ओ इक्वल टू पी ए इक्वल टू पी बी है ना। ऑल राइट, सो पी ओ स्क्वायर इज इक्वल टू पी ए स्क्वायर इज इक्वल टू पी ओ स्क्वायर। सो पी ओ स्क्वायर इज इक्वल टू पी ए स्क्वायर। चलो पी ओ एक्स माइनस एक्स वन, तो एक्स तो एक्स ही है, माइनस एक्स वन इज जीरो। चल देन वाई माइनस वाई वन, वाई तो वाई ही है क्योंकि उसका ही कोऑर्डिनेट ढूंढना है, माइनस वाई वन इज जीरो। नाउ पी ए स्क्वायर ब्रैकेट स्क्वायर प्लस ब्रैकेट स्क्वायर, अब पी को ए तरफ लो, एक्स माइनस एक्स टू, एक्स एक्स ही है माइनस एक्स टू ए है, वाई माइनस वाई टू, वाई वाई है और वाई टू जीरो है। चलो सिंप्लीफाई करो, दिस इज एक्स स्क्वायर दिस विल बी वाई स्क्वायर दैट इज इक्वल टू, या इसको एक्सपांड करना पड़ेगा, एक्स स्क्वायर माइनस टू ए एक्स प्लस ए स्क्वायर एंड दिस इज वाई स्क्वायर। ऑल राइट चिल्ड्रन, ओ चिल्ड्रन, एक्स स्क्वायर कैंसल्स, वाई स्क्वायर कैंसल्स, ये नेगेटिव टर्म है लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाते हैं, सो पॉजिटिव टू ए एक्स इज इक्वल टू ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब ए इंटू ए, एक कैंसल, सो आपको एक्स चाहिए, एक्स इज इक्वल टू ए अपॉन टू। सो व्हाट इज द एक्स कोऑर्डिनेट ऑफ दिस पॉइंट, ए अपॉन टू। वाई कोऑर्डिनेट ढूंढेंगे नहीं, ये ऑब्जेक्टिव है, आप ऑप्शंस देख लो, यहां दिस इज एक्स कोऑर्डिनेट, एक्स कोऑर्डिनेट ए अपॉन टू है, नहीं एक्स कोऑर्डिनेट ए अपॉन टू है लेकिन दूसरे में भी हो सकता है, यहां नहीं है यहां भी नहीं है, सो उसका मतलब यही जवाब है, आपको वाई कोऑर्डिनेट ढूंढने की जरूरत नहीं है। समटाइम्स यू कैन सेव टाइम बाय यूजिंग दिस ट्रिक, एक्स कोऑर्डिनेट में हाँ यहां भी ए बाई टू होता तो यू विल हैव टू गो फॉर द कैलकुलेशन ऑफ वाई। आर यू गेटिंग मी चिल्ड्रन? ओके, अब वाई का कैलकुलेट करना हो तो क्या करेंगे? यस, अब आप ये लेंगे पी ए स्क्वायर इज इक्वल टू पी ओ स्क्वायर, ये पी ए स्क्वायर हमने ढूंढा ही है ना, ये ढूंढा था ना, देखो यहां पी ए स्क्वायर हमने ढूंढा ही था, सो सीधा मैं लिख देता हूं, व्हाट इज पी ए स्क्वायर, एक्स ये वाला पी ए स्क्वायर इज एक्स स्क्वायर माइनस टू ए एक्स प्लस ए स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू पी ओ स्क्वायर दैट इज ब्रैकेट स्क्वायर प्लस ब्रैकेट स्क्वायर, ब्रैकेट में क्या होगा पी ओ, सॉरी पी ओ है ना, यस चिल्ड्रन, कुछ गड़बड़ गड़बड़ ही रहता है रे, दिस इज बी सो दिस विल बी पी बी स्क्वायर, दिस विल बी पी बी स्क्वायर। ओके, तो यहां क्या होगा पी ओ स्क्वायर इज इक्वल टू पी बी स्क्वायर। चलिए पी ओ स्क्वायर हमने ढूंढा है, ये रहा पी ओ स्क्वायर दैट इज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, लेकिन पी बी स्क्वायर हमने नहीं ढूंढा है, सो ब्रैकेट स्क्वायर प्लस ब्रैकेट स्क्वायर। नाउ पी बी मतलब यहां से यहां एक्स माइनस एक्स थ्री सो एक्स माइनस जीरो, वाई माइनस वाई थ्री सो वाई माइनस बी। चलिए दिस इज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस ये स्क्वायर ऑफ बाइनोमियल वाई स्क्वायर माइनस टू बी वाई प्लस बी स्क्वायर, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर कैंसल, सेम वे प्लस टू बी वाई इज इक्वल टू बी स्क्वायर, एक बी कैंसल सो वाई इज इक्वल टू बी अपॉन टू, मिला ना वाई इक्वल टू बी अपॉन टू, सो आंसर इज बी। इज दैट क्लियर टू योर चिल्ड्रन? गुड, सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन एंड दैट इज नंबर 47। द चैप्टर चेंजेस नाउ चिल्ड्रन, इट इज ट्रिगोनोमेट्री। ऑल राइट, वेरी इंटरेस्टिंग या चिल्ड्रन, आई शो यू हाउ टू फाइंड दोस वैल्यूज, सब वैल्यूज चाहिए ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज ऑफ स्पेशियल एंगल, ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज ऑफ स्पेशियल एंगल के लिए चिल्ड्रन क्या करते हैं, ऐसे क्वाड्रेंट ड्रॉ करते हैं, करेक्ट, ये सेंटर में 45, स्टार्टिंग में 0 डिग्री और यहां 90 डिग्री, उसके नीचे 30 डिग्री, उसके ऊपर 60 डिग्री। ऑल राइट, हम स्टार्ट करते हैं जीरो से, 1 0, ये कॉस होता है पहली वैल्यू, दूसरी वैल्यू साइन होती है, 0 1 0 30, तो वो रूट 3 याद रखो, इसमें भी 3 इसमें भी 3, रूट 3 बाई 2,
और उसका पार्टनर है 1/2। 45 में 1/√2 और उसका पार्टनर रिपीट होता है 1/√2। दे आर ट्विन्स। अब ये 45 से फोल्ड करेंगे, ट्रिगोनोमेट्री चैप्टर ऑब्जर्व कीजिए, उसमें दिया है। यहां से ये पेज, सपोज के ऐसा पेज है, सो 45 से फोल्ड करेंगे तो 30 60 पे उल्टा पड़ेगा और 0° 90 पे उल्टा पड़ेगा। सो 30 उल्टा हो जाएगा तो हाफ पहले आ जाएगा और √3/2 नेक्स्ट। 0 90 पे उल्टा पड़ेगा तो ये भी 1 0 उसका लेटरल इन्वर्जन होगा, 0 पहले और 1। सो दिस गिव्स यू ऑल द वैल्यू। ओके नाउ पहला द वैल्यू ऑफ 2 tan 30, 2 × 10 = 30, तो 30 को पकड़ो। 10 इज साइन अपॉन कॉस, डिनोमिनेटर तो कैंसिल ही होगा, 1/√3, सो 1/√3, उसको एक स्क्वायर ब्रैकेट में डाल देते हैं, होल अपॉन, सो डिवाइड बाय 1, यू मे राइट 1/1 क्योंकि उसकी जरूरत पड़ेगी, और 10² = 30, इसका स्क्वायर √3/2, 1/√3, 1/√3, ये तो कॉस की वैल्यू मैंने पिकअप की, 10 चाहिए, 1/√3² ऑलराइट, सो दिस इज 2/√3 डिवाइड बाय 1/1, √3, 3, दैट इज 2/√3 डिवाइड बाय, एलसीएम इज 3, 3 ones are 1, 3 ones are 3 plus 1 ones are 1, सो दैट गिव्स यू 2/√3, या यू कैन मल्टीप्लाई, डिवीजन को मल्टीप्लाई, सो 3 अप एंड 3 प्लस 1 4 डाउन, 2 2s are 2, 1s are 2, 2s are, सो यू गॉट 3/√3। चिल्ड्रन ऐसा तो कोई ऑप्शन नहीं है, ऐसा तो कोई ऑप्शन नहीं है, करेक्ट चिल्ड्रन? तो अब क्या करेंगे, ट्विस्ट करना पड़ेगा। आप देख लो सब वैल्यूज यहां डालो चिल्ड्रन, हाँ, साइन 60 60 एंड साइन इज सेकंड वैल्यू, सो दैट इज √3/√3/2, देन कॉस 60 60 एंड कॉस इज फर्स्ट वैल्यू, उसकी तो हाफ, 10 60 That is √3/1, 60, और sin upon cos √3/1, so that is √3. Sin 30 30, sin is second value, that is half. ये तो चारों वैल्यू से मैच नहीं हो रहा है, तो मैच करने के लिए उसको आगे सिंप्लीफाई करो, डिनोमिनेटर में √3 है तो रेशनलाइज करो, मल्टीप्लाई डिवाइड बाय √3, सो दैट गिव्स मी ऊपर 3√3 और नीचे √3 × √3 = 3, सो 2 × 3 3 3 कैंसल्स, अब तो मिला ना √3/2, कौन सी वैल्यू √3/2 है, ये द फर्स्ट वैल्यू ऑफ साइन, सो आंसर इज साइन 60, इज दैट क्लियर टू यू? चलिए मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन, या 1 तो 1/1 माइनस 10² = 45, 45 एंड 10, 10 इज साइन अपॉन कॉस, सो 1/1, सो दैट इज 1, ओ चिल्ड्रन इट वॉज इजी, 1² चलिए डिवाइड बाय 1 + 10² = 45, 10 = 45 = 1, सो ये 1 - 1 डिवाइड बाय 1 + 1, दिस इज 0/2 एंड दैट इज इक्वल टू 0, आसान, सो आंसर इज डी 0, ऑलराइट। नंबर 49, साइन 2a इज 2 times साइन a, देन इज ट्रू व्हेन A equal to what? Is it 0? Is it 30, 45 or 60? What you are given? Sine of 2A is equal to 2 times sine A. Children, इसके आगे कुछ नहीं कर सकते आप. Because sine A is multiplied with 2. तो आप वो करते थे ना complementary. Suppose ये sine को मैं convert कर दूँ cos. Sine का complementary cos. So, ये 2a का कॉम्प्लीमेंट्री 90 - 2a, दैट इज इक्वल टू 2 times sin a, करेक्ट? कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं हो सकता है, क्योंकि यहां तो एंगल भी डिफरेंट है, एंड द मेन प्रॉब्लम इज दिस, सो करेंगे क्या, कुछ नहीं, a की वैल्यू 0 समझ के ले लो, a इक्वल टू 0 और लेफ्ट हैंड साइड साइन ऑफ 2a, That is sine of 2 × a क्या लिया 0, that is sine of 0, sine 0, ये 0 है और sine 0 is 0, so left hand side 0, now right hand side, 2 into sine a,
टू इंटू ए की वैल्यू आपने जीरो लिया है, जीरो ट्राई कर रहे हैं, साइन ऑफ जीरो दैट इज टू इंटू अगेन साइन जीरो, जीरो इज जीरो एंड साइन जीरो इज जीरो, टू इंटू जीरो इज जीरो. ओह चिल्ड्रन दिस इज लेफ्ट हैंड साइड, दिस इज राइट हैंड साइड एंड लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू राइट हैंड साइड, मिल गया. सो द वेरी फर्स्ट ऑप्शन इज द आंसर, ए इक्वल टू जीरो. आपको या ये आंसर लेफ्ट हैंड साइड नॉट इक्वल टू राइट हैंड साइड आया था तो यू विल हैव टू ट्राई विथ टेकिंग ए इक्वल टू 30. वो भी नहीं आया तो ये लेना पड़ेगा किस रिजल्ट में, ये चार चॉइस में से किस चॉइस में लेफ्ट हैंड साइड बिकम्स इक्वल टू राइट हैंड साइड, दैट इज द ट्रू वैल्यू ऑफ ए. सो पहले में ही आ गया तो ये तो अच्छा हुआ हमारे लिए, करेक्ट. ऑलराइट, नाउ नंबर 50. ऑलराइट, 2 इनटू 10 30, 30 इज हियर, 10 इज अगेन साइन अपॉन कॉस, सो 1 अपॉन रूट 3. ऑलराइट, ब्रैकेट में लिखते हैं, डिवाइड बाय 1, सो 1 अपॉन 1 माइनस 10 स्क्वायर 30, 30 और 10 इज 1 अपॉन रूट 3, डायरेक्ट स्क्वायर कर दिया 1 अपॉन 3, सो 2 अपॉन रूट 3 डिवाइड बाय एलसीएम 3, 3 जा 1 जा 3 माइनस 1, सो 2 अपॉन रूट 3 मल्टीप्लाइड बाय 3 ऊपर और 2 नीचे, 2 2 कैंसिल, सो दैट इज 3 अपॉन रूट 3. अरे यहां तो और सब वैल्यूज दिया है, कोसाइन. ऑलराइट, तो हम देखते हैं 6 पहला कॉस 60 और कॉस इज फर्स्ट वैल्यू हाफ, क्या यहां हाफ है, नहीं. साइन 60 दैट इज रूट 3 बाय 2, क्या रूट 3 बाय 2 है, नहीं. चलिए 10 60 और 10 रूट 3 बाय 1 दैट इज रूट 3, क्या रूट 3 है, नहीं. साइन 30, साइन 30 सेकंड वैल्यू दैट इज हाफ, क्या हाफ है, नहीं. अब ये दो से कुछ मैच हो रहा है, यदि सिंप्लीफाई करो तो सिंप्लीफिकेशन में हम क्या कर सकते हैं, रेशनलाइज, ये रूट 3 की वजह से मल्टीप्लाई डिवाइड बाय रूट 3, ऊपर 3 रूट 3 और नीचे 3 बन गया, 3 3 कैंसल, सो दैट वैल्यू इज 3, 3 कहां है, यहां है, सो आंसर इज सी. क्लियर चिल्ड्रन, गुड. लेट्स प्रोसीड फर्दर, नाउ इट्स नंबर 51, चैप्टर चेंजेस, इट्स 10, सो सर्कल्स, ओके. या द लेंथ ऑफ टेंजेंट फ्रॉम ए और एट अ सर्कल ऑफ रेडियस 3 सेंटीमीटर, सो रेडियस ऑफ सर्कल इज 3 सेंटीमीटर, इज 4 सेंटीमीटर. व्हाट इज 4 सेंटीमीटर, द लेंथ ऑफ टेंजेंट इज 4 सेंटीमीटर. द डिस्टेंस ऑफ ए फ्रॉम द सेंटर ऑफ सर्कल इज डैश. लेट्स सी, आई एम ड्रॉइंग अ सर्कल विथ सेंटर, टेंजेंट फ्रॉम ए, टेंजेंट फ्रॉम पॉइंट ए, सो समवेयर इज पॉइंट ए, आप टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हैं, दिस पॉइंट इज सपोज बी, सो दिस लेंथ ऑफ द टेंजेंट इज 4. लेट्स से दिस पॉइंट इज ओ, ओ बी इज परपेंडिकुलर एंड इट्स रेडियस ओ बी इज 3. द डिस्टेंस ऑफ पॉइंट ए फ्रॉम द सेंटर दैट इज दिस, ये पॉइंट ए और ये सेंटर है, दिस डिस्टेंस इज वॉट. वेरी सिंपल, दिस इज पाइथागोरस एंड यू नो 3, 4 and 5 दैट इज पाइथागोरियन ट्रिपलेट, सो हियर इट्स 5, ओ ए इज 5, सी 5. क्लियर चिल्ड्रन, ओके. नेक्स्ट वन, द टेंजेंट्स प्लूरल है, पी ए एंड पी बी, मतलब फ्रॉम पॉइंट पी एंड ए एंड बी आर पॉइंट्स ऑफ कॉन्टेक्ट, फ्रॉम पॉइंट पी टू अ सर्कल विथ सेंटर ओ आर इंक्लाइंड ईच अदर एट एन एंगल ऑफ 80 डिग्री, मतलब दो टेंजेंट के बीच का एंगल 80 डिग्री, देन एंगल पी ओ ए इज इक्वल टू डैश. देखते हैं फिगर ड्रॉ करके, दिस पॉइंट पी इज इन द एक्सटीरियर, पी ए इज वन टेंजेंट, पी बी इज अदर टेंजेंट, दिस इज सेंटर ओ, ये 90, ये 90, एंगल या एंगल मेड बाय द टू टेंजेंट्स इज 80, करेक्ट चिल्ड्रन. सो व्हाट इज द मेजर ऑफ एंगल पी ओ ए, पी ओ ए इसको बोलो ये कितना है. तो चिल्ड्रन इट्स क्वाइट इजी, ये एंगल का मेजर 80 है, करेक्ट चिल्ड्रन. सो ये पूरा एंगल का मेजर 180 माइनस 80 कर दो, सो दैट इज 100,
ये पूरा, एंड नाउ यू नो दिस रेड सेगमेंट ओपी बाइसेक्स द एंगल, सो ये 100 का आधा आधा कर दो, 100 डिवाइड बाय 2, सो दैट इज 50, सो ये भी 50 और ये भी 50, सो एंगल POA इज 50 डिग्री. क्लियर टू यू चिल्ड्रन? गुड. सो नाउ नेक्स्ट इज 53. ओके, PQ इज टेंजेंट टू अ सर्कल विद सेंटर O एंड रेडियस R एट पॉइंट P. एट पॉइंट P, नॉट फ्रॉम पॉइंट P. एट पॉइंट P मींस P इज द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट. If triangle OPQ is isosceles triangle, what do you mean by isosceles triangle? Yes, its two sides are equal. Then angle OQP is equal to dash. Yes, let's draw the figure. It's going to help us to understand better. This is a circle with center O. At point P, so ye point P le lo, and a tangent draw kar lo. This OP is perpendicular. All right. Now OPQ, Q यही डाल देते हैं क्योंकि वो isosceles triangle. OPQ is isosceles triangle. Children, ये right triangle भी है, तो ये hypotenuse is the longest side. ये hypotenuse तो longest side होते हैं. All right, उसका मतलब कि ये दो side equal. Are you getting me? Are you getting me, children? Okay, so once again, I read PQ is the tangent, all right, at point P with center O and radius R. Okay, triangle OPQ is isosceles. So, मैंने Q tangent पे ऐसे लिया ताकि वो triangle isosceles बने. So, angle OQP is equal to dash. OQP, O यहां है, Q और P, ये angle हमें ढूंढना है. चिल्ड्रन, ये आइसोसेलस ट्राइंगल है, इसके सामने यदि x कहा तो इसके सामने भी x, और ये राइट एंगल है ही, सो x प्लस 90 इज इक्वल टू 180, सो 2x इज 180 माइनस 90, दैट इज 90, सो x इज 90 डिवाइड बाय 2, 245 इज अ, सो x इज इक्वल टू 45, सो इट्स b 45. इज दैट क्लियर टू यू चिल्ड्रन? So the next one is number 54. Two circles touch each other externally at point C. At point C, two circles touch each other externally. वो कैसे draw करते हैं? Here is one circle and here is another circle. ये first circle का center, second circle का center. They are touching each other at point C. All right? Okay. So, your first statement, two circles touch each other externally at point C. AB is the common tangent to the circle. Children, matlab ek point yahan le lete hai A, aur yahan le lete hai B, aur ye tangent hai. To matlab, yahan se yahan perpendicular, यहां से यहां समझ लो, ये पॉइंट यहां परपेंडिकुलर. ऑलराइट, देन एंगल एसीबी इज इक्वल टू डैश. कहां है एसीबी? सी यहां है, सो ये एसीबी. चल रन, ऑप्शंस देख लो, 60 45 30 90. फिगर के हिसाब से क्या होना चाहिए? ओके, 90 होना चाहिए ना, और 90 ही है. सो बेहतर यदि ये रिजल्ट को आप याद रखें, क्योंकि उसको पाना थोड़ा सा टफ है. एनीवे, आई विल बी शोइंग यू. चलो, सपोज दिस इज सेंटर पी एंड दिस सेंटर इज क्यू, तो ये एक ही लाइन में होंगे, तीनों कोलिनियर पॉइंट्स होंगे. ऑलराइट, चलिए ये एंगल को मैं ए कह दूं, ये एंगल को मैं बी कह दूं. ऑलराइट, और ये जो नहीं पता है उसको मैं एक्स कह दूं. सो ए प्लस बी प्लस एक्स इज इक्वल टू 180, एक रिजल्ट आता है. मुझे एक्स चाहिए, ये एंगल कितना, रेड एंगल, तो उसको मैंने एक्स बता दिया, इसको ए, इसको ए, सो पूरा टोटल 180 हो गया. चलिए नाउ क्या करेंगे? अब क्या करूं? आई गॉट वन इक्वेशन. चिल्ड्रन, ये जो ट्राइंगल है ए पी सी, इट इज आइसोसेलस, ये रेडियस, ये रेडियस. ओके, तो इसके सामने आपने एंगल ए बोला, तो इसके सामने भी एंगल आपको ए ही मिलेगा, करेक्ट. और ये 90 है, ये 90 है,
90 के दो पार्ट्स है, एक ये और एक ए, एक पार्ट ए है तो अदर पार्ट विल बी 90 माइनस ए। उसी तरह यहां भी ये आइसोसेलस ट्राइंगल है तो इसके सामने एंगल बी बोला तो इसके सामने वाली साइड ये साइड के सामने वाला एंगल भी बी होगा। अब ये पूरा एंगल 90 है और 90 के दो पार्ट्स हो गए, एक बी और दूसरा ये, तो वो 90 माइनस बी होगा। अब ये ट्राइंगल में आपको मिलता है 90 माइनस ए प्लस 90 माइनस बी प्लस एक्स इज इक्वल टू 180। सो एक्स इज इक्वल टू ए प्लस बी मिलता है। अब क्या करोगे? अब ए रिजल्ट टू, दो रिजल्ट से काम बनाना है। बन गया, ए प्लस बी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो यहां। सो ए प्लस बी की जगह पे मैंने लिख दिया एक्स प्लस एक्स, दैट इज इक्वल टू 180। सो 2x इज इक्वल टू 180, 2 1s are 290s are, सो x इज इक्वल टू 90। मिला ना 90। लेकिन ये सिचुएशन में इंस्टेड ऑफ डूइंग दिस कैलकुलेशन उसको याद रखो तो अच्छा है। चलो नेक्स्ट, PQ इज टेंजेंट ड्रॉन फ्रॉम P, सो पॉइंट P इज आउटसाइड, हियर इज P एंड दिस इज द टेंजेंट PQ, सो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट इज Q, O ये परपेंडिकुलर कर लो, ऑलराइट, विद सेंटर O, QOR इज अ डायमीटर, कहां है Q O और इसको एक्सटेंड करो, दिस पॉइंट इज R, QOR इज डायमीटर ऑफ द सर्कल, एंगल POR इज 120, कहां है P, POR दिस इज 120, देन एंगल OPQ, OPQ दिस वन इज व्हाट, आई विल कॉल इट X, चिल्ड्रन ये 120 इसके साथ ये लीनियर बनाता है, सो 180 में से 120 माइनस करो 60, ये 60, ये 90 और ये X, सो आपको इक्वेशन मिल गया 60 प्लस एक्स प्लस 90 इज इक्वल टू 180, सो एक्स प्लस 150 इज इक्वल टू 180, सो एक्स इज 180 माइनस 150, सो एक्स इज इक्वल टू 30, सो ये एक्स 30 है, कहां है, ऑप्शन सी, डन, इज दैट क्लियर टू योर चिल्ड्रन, फाइन। नेक्स्ट, इफ फोर साइड्स ऑफ अ क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी आर टेंजेंशियल टू द सर्कल, मतलब they are touching the circle, all four sides are tangent, tangent, समझ में आया ना, A B C D, all four sides of quadrilateral A B C D are tangential, A B is tangent, B C is tangent, C D is tangent, D A is tangent, that means it is touching the circle, then which is the result, oh children, ये सामने A B plus C D, ए बी प्लस सी डी इज इक्वल टू बी सी प्लस ए डी, बी सी प्लस ए डी है आपके प्लस ऑप्शन, यहां डी प्रिंट नहीं हुआ है, सो इट इज बी, ए बी प्लस सी डी, ओके, यहां क्या दिया, ए सी, ए सी तो डायगोनल, उसका तो कोई है ही नहीं, ए बी प्लस सी डी इज ए सी प्लस बी सी, यहां भी डायगोनल, यहां भी डायगोनल, ये डायगोनल है, रिजल्ट में डायगोनल है ही नहीं, सो दिस इज द आंसर, I hope that is clear to you. So we end up the session here. See you in the next session with more objectives. Till then, goodbye.